मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाएं और मेरी वीडियोस को देखें, लाइक करें और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। आज हम बना रहे हैं कलेजी मसाला। कलेजी मसाला बनाने के लिए हमें चाहिए आधा किलो कलेजी, 2 अदद बारीक कटी हुई प्याज, रेड क्रश पेपर यानी कुटी हुई लाल मिर्च, 2 खाने का चम्मच ग्रीन चिलीज यानी हरी मिर्च, इसको हमने बारीक क्रश कर लिया है। ये भी हम 1 खाने का चम्मच लेंगे। और टमाटर का पेस्ट, ये 3 अदद टमाटर से का हमने पेस्ट बनाया। पिसा गरम मसाला 1 खाने का चम्मच, खुश्क कसूरी मेथी ये भी 1 खाने का चम्मच, लहसुन अदरक का पेस्ट ये हम 3 खाने के चम्मच लेंगे। और हल्दी पाउडर हमने लेना है 1 चाय का चम्मच। और ये धनिया पिसा हुआ ये भी हमने लेना है 1 खाने का चम्मच। नमक हम हस्बे जायका डालेंगे। और ये कुकिंग ऑयल हमने लेना है। चलिए अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले डालेंगे कलेजी। अब है कलेजी डालने के बाद हमने थोड़ी सी इसमें प्याज शामिल करनी है, थोड़ी और डालेंगे हम। आधी प्याज हम बचा लेंगे। साथ ही हम शामिल करेंगे ये 3 खाने के चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। और शामिल करेंगे 1 खाने का चम्मच पिसा हुआ धनिया। एक चाय का चम्मच पिसी हुई हल्दी। और ये 2 खाने के चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। हमने इसमें अभी नमक शामिल नहीं करना और ना ही हमने इसमें पानी शामिल करना है। हम इसको दम लगा देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। जी व्यूअर्स, 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। कलेजी ने ये देखिए अपना कलर चेंज कर लिया है। अब हम इसको रखेंगे साइड पे और एक दूसरा पैन लेंगे। अब हम ये पैन ले आए, अब हम इसमें डालेंगे 1 कप कुकिंग ऑयल। जब हमारा ऑयल अच्छी तरह गर्म हो जाएगा, फिर जो हमने प्याज बचाई थी वो हम इसमें शामिल कर देंगे। हमने कलेजी में पहले ऑयल और नमक इसलिए शामिल नहीं करा कि पहले ऑयल और नमक शामिल करने से कलेजी जो है सख्त हो जाती है। हम प्याज को हल्का हल्का ब्राउन कर लेंगे। प्याज हमने बिल्कुल बारीक बारीक जैसे कोफ्तों की काटते हैं इस तरह हमने प्याज काटनी है। ऐसे ही हमने आधी प्याज कलेजी में शामिल करी। ये कलेजी का सालन बहुत मज़े का बनता है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। ये देखें हमारी प्याज ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें शामिल करेंगे टमाटर का पेस्ट। ये 2 अदद टमाटर है जिसका हमने पेस्ट बनाया। साथ ही हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक आपने हस्बे जायका लेना है, जितना आप लोग खाते हैं। कोई कम खाता है, कोई ज़्यादा खाता है। और शामिल करेंगे 1 चम्मच ये बारीक क्रश की हुई हरी मिर्च।
मिर्चियाँ भी आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हैं। इसको भून लेंगे अच्छी तरह। अभी हमारा मसाला हो गया। अब हम इसमें जो कलेजी थी वो शामिल कर देंगे। कलेजी को जितना कम टाइमिंग के लिए बनाएंगे उतनी ही अच्छी बनेगी। बहुत देर तक बनाने से कलेजी जो है सख्त हो जाती है। अब हम इसको दोबारा से 10 मिनट का दम देंगे ताकि ये अच्छी तरह मसाले इसमें एब्जॉर्ब हो जाए और ये गल जाए। वैसे तो ये जल्दी गल जाती है। दस मिनट हो चुके हैं। ये देखें कलेजी ने कितना पानी छोड़ा। हमने इसमें बिल्कुल भी पानी शामिल नहीं किया। ये देखें 10 मिनट में कैसी हो गई है। हमने चूल्हा हल्का करा हुआ था, थोड़ा चूल्हा हम तेज करेंगे ताकि अब इसको भून लें। अब हम इसकी भुनाई करेंगे। आप लोग नमक और मिर्चें अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, ज़्यादा भी डाल सकते हैं। आप लोग ज़्यादा मिर्चें पसंद करते हैं, चटपटा ज़्यादा खाना है तो ज़्यादा मिर्चें। वैसे मैं दरमियानी मिर्चें डालती हूँ, इससे ही बहुत मज़े की बनती है ये। अब देखें ये हमारा मसाला भुन चुका है। कलेजी का सालन भुन चुका है। ये इसने घी छोड़ दिया है, ऑयल। जब मसाला ऑयल छोड़ दिया तो समझ लें कि सालन भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच खाने वाला ये कसूरी मेथी का, और साथ ही हम शामिल करेंगे 1 खाने का चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला, और हम शामिल करेंगे 1 चम्मच और ये बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। हमारा कलेजी का सालन तैयार हो चुका है। अब हम जो है चूल्हे को अपने बंद कर देंगे और अपनी सालन को डिश आउट करेंगे। थोड़ा सा डालेंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया। ये देखिए हमने डिश आउट कर लिया। अब हम थोड़ा सा ये इसको हरी मिर्च और हरे धनिया से गार्निश कर देंगे। आप लोग मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें और रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई करें और खुश रहिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।